हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एक स्मार्ट क्रिएटर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके भी मोबाइल में इंस्टाग्राम पर कॉल आता है तो आपको आवाज़ नहीं आता है, आपको पता नहीं चलता है कि इंस्टाग्राम पर कॉल आ रहा है, तो उसे आप कैसे ठीक कीजिएगा। तो सिंपली आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करना होगा। तो चलिए इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेते हैं। इंस्टाग्राम ऐप के ओपन होने के बाद आपको नीचे में प्रोफाइल पर एक क्लिक करना है और उसके बाद आपको ऊपर थ्री लाइन पर एक क्लिक कर देना है और सेटिंग पर एक क्लिक करना होगा। सेटिंग के ओपन होने के बाद आपको नोटिफिकेशंस पर एक क्लिक करना है। उसके बाद आपको नोटिफिकेशन का पेज है जो ओपन हो जाएगा। तो आपको नीचे में ऑप्शन मिल रहा होगा मैसेज एंड कॉल्स का, तो आपको इस पर ही क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको मैसेज एंड कॉल्स का पेज है जो ओपन हो जाता है। तो अगर आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि आपका मैसेज और कॉल्स का जो ऑप्शन है जो सिंपली ऑफ होगा, तो उसे आपको क्या करना है, ऑन पर क्लिक कर देना है। तो सिंपली आपको सबको ऑन कर देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको वीडियो चैट का ऑप्शन मिलेगा। तो अगर आपका ये भी बंद होगा तो इसे आपको एवरीवन पर ही क्लिक कर देना है। अलाउ नोटिफिकेशन है, आपको इसे इनेबल कर देना है और आपको नीचे की तरफ आना है जहां पर आपको इंस्टाग्राम डायरेक्ट वीडियो चैट का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको इस पर ही क्लिक करना है और इसे अलाउ नोटिफिकेशन पर इनेबल कर देना है। तो इसके बाद आपका वीडियो चैट है जो एवरीवन पे सेट हो जाएगा। उसके बाद आपको रूम पे आना है। रूम को भी क्या करना है, फ्रॉम एवरीवन पर सिलेक्ट कर देना है। तो ये सारे सेटिंग करने के बाद सबको ऑन करने के बाद और एडिशनल ऑप्शंस इन सिस्टम सेटिंग है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको अलाउ नोटिफिकेशन होगा, इसे इनेबल कर देना है अगर आपका ये बंद होगा। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है जहाँ पर इंस्टाग्राम वीडियो चैट होगा, आपको इस पर क्लिक करना है और इसे अलाउ नोटिफिकेशन है जो इसे इनेबल है जो कर देना है अगर आपका बंद हो जाएगा तो। और आपको सिंपली चेक कर लेना है कि ये आपका DND है जो इनेबल तो नहीं है। अगर आपका ये इनेबल होगा तो आपको इसे बंद कर देना है। तो ये सारे सेटिंग करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। इसके बाद आपको अपने मोबाइल में सेटिंग को ओपन करना होगा। सेटिंग के ओपन होने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है जहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन या रिंगटोन का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली इस तरह का इंटरफेस है जो देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है और आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब का, तो आपको इस पर ही क्लिक करना है। तो अगर आपका डू नॉट डिस्टर्ब है जो आपका यहाँ पर इनेबल होगा तो आपको इसे क्या करना है, बंद कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टाग्राम पर जब भी कॉल आएगा तो सिंपली उसका आवाज़ है जो आपको सुनाई देगा और आपको इंस्टाग्राम कॉल आने का पता चल जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।